मामला ये जी पिंडां दे विच मूँह खुर ते गल घोटू की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा चल रही है, वो करके पशु मर भी बहुत रहे हैं। खूने टामण करने वाला प्रोग्राम रखा हुआ सीगा, उहदियां बकायदा गुरद्वारा साहब तो अनाउंसमेंटा की गई कि अज टूना किया जाएगा रात को, तो हर एक परिवार ने लाइटा बंद रखनी है जी। उसू अज सारे पिंड की सहमति ना, सारे ने सहमति दी, पिंड ने भी अज तो वह पिंड के नाम कोई तलक नहीं, बरखिलाफ वो पिंड ना वो कोई आना है, ना वो लैना है, ना कोई देना है। अनाउंसमेंट करके बंदा निकल रहा है जी, मैं उन्होंने कहा भी देखो जी तुम जो करते हो ठीक है, मतलब सही तो यह है नहीं गा गुरमत मुताबक है ना, टूणिया के अपना विश्वास है नहीं गा, गुरसिख का तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। पर मैं उन्होंने आख्या भी जोड़ा तुम ये 10 बजे आपका धूप बत्ती कर आओगे वो साढ़े घर ना आयो, असं इस चीज़ का विषय मतलब असं इस चीज़ के पार्ट नहीं बनना चाहते एक अंधविश्वास दे। उस बंदियां ने जाके मतलब भी पंचायत नूं कहा या सरपंच नूं कहा, उन्होंने मतलब भी उस चीज़ नूं ना दूजे दिन जदों मैं दरबार साहब सीगा जी उदन मेरे कोल वीडियो पहुँची जिहदे विच सरपंच साहब जिहड़े सीगे उन्हां दी अनाउंसमेंट हो रही सी कि प्रीतम सिंह सन ऑफ मकंद सिंह इन्हां दा भांडा टालिया जांदा क्योंकि इन्हां ने लाइट बंद नहीं की, जिहड़ी मेरी बैडरूम की लाइट सी ना वो चल रही सी। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਖਾਲਸਾ, ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਪਿੰਡ ਮਿਰਜਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਕੱਲ੍ਹ ਆਏ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦੇ ਇਲਾਜ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜੋ ਤਾਗਾ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ ਨੇ ਲਾਈਟਾਂ ਬੁਝਾਈਆਂ ਸੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਘਰ ਜਿਹੜੋ ਪ੍ਰੀਤਮ ਸਿੰਘ ਸਨ ਆਫ ਮਕੰਦ ਸਿੰਘ ਉਸਨੇ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਕਰੀ ਹੈ। ਉਸਨੂੰ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਸਹਿਮਤੀ ਨਾਲ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਹਿਮਤੀ ਦਿੱਤੀ ਪਿੰਡ ਨੇ ਵੀ ਅੱਜ ਤੋਂ ਉਹਦਾ ਪਿੰਡ ਦੇ ਨਾਂ ਕੋਈ ਤਲਕ ਨਹੀਂ, ਬਰਖਿਲਾਫ ਉਹਦੇ ਪਿੰਡ ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੈਣਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਦੇਣਾ। ਜੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਜਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਅੱਜ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਆ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਨਾ ਇਹ ਆਖਣ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਾਣਾ, ਅੱਜ ਉਹ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਭਾਂਡਾ ਟਾਲ ਦਿੱਤਾ ਇਕੱਲੇ ਘਰ ਦਾ ਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਕੀ ਨਾਮ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ, ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਰੀ? ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਹੈਗਾ ਸਾਰਾ? ਮਾਮਲਾ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੂੰਹ ਖੁਰ ਅਤੇ ਗਲ ਘੋਟੂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਪਸ਼ੂ ਮਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੰਡ ਮਿਰਜਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੰਚਾਇਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਇੱਕ ਟੂਣੇ ਟਾਮਣ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਉਹਦੀਆਂ ਬਕਾਇਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਕਿ ਅੱਜ ਟੂਣਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਲਾਈਟਾਂ ਬੰਦ ਰੱਖਣੀਆਂ ਜੀ 8:15 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਅਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ 10 ਵਜੇ ਸਭ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਰੱਖਣੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਆਉਣਗੇ ਉਹ ਧੂਫ ਬੱਤੀ ਦੇਣਗੇ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ 3 ਵਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਪਸ਼ੂ ਧਰਮਸ਼ਾਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਧਾਗੇ ਤੋਂ ਵੀ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਟੰਗੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਦੀ ਉਹ ਪਸ਼ੂ ਸਾਰੇ ਨਿਗਾਉਣੇ ਆ। ਚਲੋ ਪਿੰਡ ਦਾ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਸਾਰਾ ਮਸਲਾ ਸੀਗਾ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਹਰਲੀਆਂ ਲਾਈਟਾਂ ਸੀ ਘਰ ਦੀਆਂ ਜੀ ਉਹ ਚਲੋ ਬੰਦ ਕਰਤੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਜੇ ਪਿੰਡ ਮਤਲਬ ਵੀ ਆਪਾਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਰਾਤ ਨੂੰ 10 ਵਜੇ ਮੈਂ ਖੇਤ ਪਾਣੀ ਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫੋਨ ਆਇਆ ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ ਤੋਂ ਵੀ ਸੰਗਤ ਨੇ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਸੋ ਮੈਂ 11 ਵਜੇ ਉੱਥੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਘਰ ਆਇਆ, ਘਰ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਬੈੱਡਰੂਮ ਦੀ ਮੇਰੀ ਲਾਈਟ ਸੀ ਉਹ ਮੈਂ ਔਨ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਮੈਂ 1.5 ਘੰਟੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਜਿਹੜਾ ਜਦੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਵਿੱਚ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਬੰਦਾ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਕਰਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਸਹੀ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ ਗੁਰਮਤਿ ਮੁਤਾਬਕ ਹੈ ਨਾ, ਟੂਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾ, ਗੁਰਸਿੱਖ ਦਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ 10 ਵਜੇ ਆਪਦਾ ਧੂਫ ਬੱਤੀ ਕਰਨ ਆਓਗੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਘਰ ਨਾ ਆਇਓ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਪਾਰਟ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਇੱਕ ਅੰਧਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦੇ। ਅਤੇ ਉਸ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਮਤਲਬ ਵੀ ਪੰਚਾਇਤ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂ ਸਰਪੰਚ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਤਲਬ ਵੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਨਾ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਸੀਗਾ ਜੀ ਉਦਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀਡੀਓ ਪਹੁੰਚੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਪੰਚ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਪ੍ਰੀਤਮ ਸਿੰਘ ਸਨ ਆਫ ਮਕੰਦ ਸਿੰਘ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਂਡਾ ਟਾਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਈਟ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਬੈੱਡਰੂਮ ਦੀ ਲਾਈਟ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਭਾਂਡਾ ਟਾਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜੀ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਤੇ ਸਾਰੇ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ? ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੈਂ DC ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਦੇ ਕੇ ਆਇਆ ਜੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ,
भी जो कार्रवाई जी पंचायत होनी चाहिए है वह की जाए। तो दूसरी मैं मतलब भी सिंह साहब ज्ञानी हरप्रीत सिंह जी उन्होंने को मैं जी इदा दनमती अनाउंसमेंटा करते हैं उन्होंने खिलाफ़ भी इदा ही कार्रवाई होनी चाहिए है भी गुरु घर के दनमती अनाउंसमेंटा ना हो। दूसरा जी धार्मिक कार्रवाई पंचायत होनी चाहिए है वह की जाए जी। नहीं इंसाफ संघ के सहयोग ने मिलना चाहिए सानू उम्मीद है क्योंकि एक कुछ बंदे अंधविश्वासी हो सकते हैं पर सारा मुल्क अंधविश्वासी नहीं है। जेडे थोड़ा खुले दिमाग ना सोचते हैं जी वो जरूर साढ़े नाल खड़ने क्यों किया लगता कुछ पहला जी जदों सरपंच साहब साढ़े घर चल के आए ना जी वो वोटों वास्ते साढ़े को आए थे। एक जो दूजी पार्टी का सरपंच सीगा जी मेरे डैडी ने उन्होंने कहा भी असं भाई उन्होंने हाँ कर चुके हैं तो असं वोटा उन्होंने पावे वो जी रंजिश सी शुरू तो चली आ जी वो सरपंच साहब ने कढ़न की कोशिश की है जी। की मामला सारा उन्होंने पंचायत ने जो भांडा त्यागता वहम भरम च पै गया सर ये गलत झूठ है उन्होंने जो पिंड भी सैलो तो पहला तागा करवाया कि इन्हें परिवार ही एतकी भी इन्हों का परिवार जाके वो तागा लिया मलेरकोट ले दो तो साडे पिंड सब ने रल के भी जो महामारी चल रही है मूँह खुर की बीमारी उस संबंध के साडे पिंड के कई 16-17 पशु मार भी चुके दुध वाले भी तो गब्बन भी तो कोई बच्चे तो डंगर यह जे वो मरे हुए है सारे उस संबंध में भी की फायदा हो जाए। मैं सरकारी डॉक्टर भी बुलाया सी सर उस करके वो सरकारी डॉक्टर भी आए वो कहते भी वैक्सीन हूँ तो नहीं लगती इन्हों के जेडे बीमार है तो जेडे भी गलघोट के टीके से वो ला देने उन्होंने आके दो दिन सारे पिंड कवर किया दो दिन टीके लाए उन्होंने तो पंचायत का कोई ये फैसला नहीं जी ये पिंड वाले का फैसला है। बोल तुम रहे है बोल कहना भी सरपंच बोल रहा है लगे वहम भरम दवाइया नहीं इस गल मैं भी नहीं मानता जी पर जो पिंड ने मता पाया से जो वो पिंड के मुताबिक सू पिंड चलना पे तो ये साड़ी वो परिवार ने कोई दुश्मनी नहीं जी निजी तौर पर कोई नहीं कोई नहीं ना कोई वोटा ने लगे जी ये तो गल नहीं सब एवं गल है जी कोई वोटा ने कोई पिंड ने तो होर भी जो मैंने सरपंच बन गया मैंने सारे पिंड ने वोट पाती जी मैं ये जो पिंड जाके पता कर लो जे उस परिवार ना कोई मेरी निजी दुश्मनी होगी पंचायत की यह पिंड का मता जी पिंड ने पवाया कोई पंचायत का कोई लिखती रूप नहीं जी जी पिंड करके ये होया सारा कदम मता भी यही है जी वो परिवार ने जी जो तागा लिया जो उन्हें संतान ने दस इन्हों इन परिवार ही गया जी नाल मंगा सिंह नाल गए जी होर भी पिंड के चार पंच गए जी ये तागा लैन गए जी असी पंचायत वालों इन्हों समान लिया के दिता जी 13-14 हज़ार रुपये दाया से कोई पिंड ने पैसे देते कोई बाकी पैसे मैं आपकी जेब चु ला के इन्हों राशन पानी उत्तर लिया के दिता जी जो भी इन्होंने चाहिए सी वो मुताबक असी सारा सहायता दी पंचायत सारे पिंड जी भी चलो किसी का फायदा हो जाता जी वो कोई माड़ी गल नहीं तो इन्होंने जी वो लाइटा 8:15 बजे का प्रोग्राम रखा जी भी बंद करनिया ने सारे पिंड ने बंद करतिया सी पर इन्हें ये परिवार ने असी इन्हें परिवार को तलाह भी दी जो मेरे को आ गए भी भाई फलाने के प्रीत सिंह के लाइटा चली जाएँ इन्हें परिवार के बंद ने दसा सी तो इन्हें परिवार के बंद असी आख्या भी भाई माड़ी गल है थोड़ी पिंड की लंघना कर दूँ लाइटा से बंद कर दूँ कोई फर्क नहीं पैंता आम रूटीन के 9-10 बजे 9 के करीब बंद कर ही देने लाइटा तो इन्होंने भी केरा इन्होंने परिवार जाके बंद भी करी है उदू बाद फिर इन्होंने कहते भी असी अमृतसर जाना सी तो उस करके सानू लाइटा छड़निया पी तो असी इस परिवार ना तो साड़ी कोई दुश्मनी नहीं ना असी मैं यह मन च रखदा जी तो ना कोई यह जी गल है जी पिंड मुताबक सारे पिंड के इकट्ठे हो के वो पिंड के ही सारा कुछ करवाया जी साड़ी पंचायत वालों कोई मता नहीं पाया गया। बिल्कुल सच ज्योतिष एक विद्या एक साइंस एस्ट्रोलॉजर बाबा धर्मिंदर जी दा सारी दुनिया नू खुला चैलेंज कि तुसी जिंदगी दी किसी भी समस्या तो परेशान हो कि तुहाडे व्याह विच हो रही है देरी कि तुसी संतान सुख तो वांझे हो कि तुहानू तुहाडा मनचाहा प्यार नहीं मिल रहा कि तुसी लाउणा चाहुंदे हो लॉटरी दा सही नंबर कि तुहानू नौकरी नहीं मिल रही कि तुहाडा वीजा नहीं लग रहा कि तुसी विदेश च पक्का होना चाहुंदे हो धन दी कमी बीमारी तो परेशानी घर बैठे बिठाए ही किया जाएगा तुहाडी समस्या दा समाधान फीस कम होण तो बाद इन्हां सारियां समस्यावां दे पक्के हल एक बार जरूर मिलो एस्ट्रोलॉजर बाबा धर्मिंदर जी नूं जो करदे ने मुफ्त सेवा मुफ्त समाधान।